ये है मेरी हंटर 350 और काफ़ी लोगों के मुझे मैसेजेस आए कि भैया बाइक में एक प्रॉब्लम आ रही है कि बाइक के फ्रंट पार्ट से कुछ ऐसी आवाज़ आती है जैसे मेटल के साथ टकरा रहा हो। सेम प्रॉब्लम मुझे भी आई थी, लेकिन मेरा जो मैकेनिक था उसने सिंपली वो प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। ज़्यादा बड़ा कोई इशू नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कौन सा टाइट करवाना है या टैंक का कोई नट लूज़ है, इस तरह की कोई दिक्कत नहीं है भाई। सिंपल सा सोल्यूशन है, मैं अभी आपको बताता हूँ। देखो, आपको ये जो इंजन माउंटिंग की जो ये एरिया है, इस पे ये जो कैप है, आपको इस कैप को खोलना है और इसके अंदर नट है, ये देखो आपको दिख रहा होगा। आपको सिंपली ये नट अच्छे से टाइट करवा देना अपने मैकेनिक से। इंजन की जो माउंटिंग है इसका नट लूज़ हो जाता है, उस वजह से वो साउंड आती है। ये वाला नट टाइट करवाने के बाद भाई मेरी प्रॉब्लम तो बिल्कुल सॉल्व होगी। आप लोग भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। 95% चांसेस हैं कि आपकी प्रॉब्लम भी ज़रूर सॉल्व हो जाएगी। बाकी स्टे ट्यून्ड टू आयरन हंटर 350 फॉर मोर सच वीडियोज़।